बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद है सब दोस्त, सब भाई, सब व्यूवर खैरियत नाल होवोगे। दोस्तों माशाल्लाह तुहाडे वास्ते दो वैड़ां दी वीडियो लैके आए हैं जी। दोनों वैड़ां फार सेल ने जी। दोनों वैड़ां सूण वालियां ने। दूसरा सुबह सूना है दोस्तों इन्हां माशाल्लाह जी। अल्लाह पाक इन्हां दी जिंदगी करे, अल्लाह इन्हां दे साह लम्मे करे जी। दोस्तों जानवर देखो जी, उम्मीद है सब दोस्तों नूं जानवर जरूर पसंद आंदे। दोस्तों सोहणियां गावां दोस्तों, थब्बियां दे चड्डे जी माशाल्लाह जी। दोस्तों साड़ी जी लोकेशन है जिला सरगोधा, थाना जझावरियां, चक हयातपुर जी। भीरा इंटरचेंज, सालम इंटरचेंज के नज़दीक ही दोस्तों डेरा है। उत्थे गावां बद्दियां जी हाई साहब कोल जी। नंबर जेड़े 0341 692 3205, 0 पूरा 300 896 3690 जी। दोस्तों इन्होंने दोनों गावां की जी डिमांड है वो 6.5 लाख रुपया जी। किसी दोस्त को पसंद हो जी वो रबता कर सकता है जी, व्हाट्सएप ईमो दे जी, कॉल भी कर सकता है जी। बहुत शुक्रिया जी सब दोस्तों का जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद है सब दोस्त, सब भाई, सब व्यूवर खैरियत नाल होवोगे माशाल्लाह। दोस्तों वैड़ां देखो जी, एक सफ़ैद है, एक ब्लैक है, जोड़ा वैड़ा दा। अल्लाह पाक इन्हां दी जिंदगी करे। दोस्तों दोवें वैड़ां सूण वालियां ने जी। दिहाड़े 4 लै जान, 5 लै जान, तैयार ने जी माशाल्लाह जी। दोस्तों ज़िला सरगोधा, थाना जझावरियां, चक हयातपुर जी। भीरा इंटरचेंज, सालम इंटरचेंज है दोस्तों नज़दीक ही है। दोनों वैड़ां खलियां ने माशाल्लाह दोस्तों। तो हाई साहब का जो फ़ोन नंबर 0341 692 3205, 0 पूरा 300 896 3690 जी। दोस्तों कोई भी जानवर किसी दोस्त को पसंद होवे वो व्हाट्सएप ईमो ते कॉल ते रबता कर सकता जी। इस तो अलावा दोस्तों हाई साहब को 15 तो 16 गायें बहुत आला नस्ल दी खलियां जी। बाकी लेने देने दोस्तों नसीब ने जी। बहुत शुक्रिया जी सब दोस्तों।